अरे वाह, आज मेरी बीबी खाना बना रही है। तुमने पिज्जा बनाया है? तो फिर खाना क्यों बना रही हो? अरे वो रात के 10 बज गए थे ना। तो अरे मुझे शिमला मिर्ची चाहिए थी और इस वक्त वो कहाँ मिलती, इसलिए मैंने पिज्जा मंगा लिया ताकि उसमें की शिमला मिर्च मैं अभी यूज कर सकूं। तो वैसे खाने में क्या बना रही हो? पिज्जा।